यस गाइस, वेलकम एवरीवन, वेलकम टू सदवा क्लासेस। प्लीज म्यूट योर साउंड। चलो स्टार्ट कर देंगे। टुडे वी विल स्टार्ट विद द एडिशन एंड सबट्रैक्शन ऑफ अनलाइक फ्रैक्शंस। वी हैव ऑलरेडी सीन द एडिशन एंड सबट्रैक्शन ऑफ लाइक फ्रैक्शन। उनका एडिशन और सबट्रैक्शन हमने देखा था, बहुत ईजी था। वी हैव ऑलरेडी डन दैट। और नाउ विल स्टार्ट विद द अनलाइक फ्रैक्शन का एडिशन और सबट्रैक्शन कैसे करने का, कैसा करना चाहिए अपन पार्टनर। आई विल गो डायरेक्टली टू द क्वेश्चंस गाइस। यस, क्वेश्चन नंबर वन ऐड। क्वेश्चन नंबर वन प्रॉब्लम सेट 22। प्रॉब्लम सेट 22 अपन घेत आहोत। क्वेश्चन नंबर वन ऐड 1/8 प्लस 3/4। दिस वन वी आर सॉल्विंग। आई एम राइटिंग हियर गाइस, सो प्लीज हैव अ लुक। लक्ष द्यायचे सगळ्यांनी। इफ यू हैव एनी डाउट यू कैन आस्क मी आफ्टर दैट। चलो, नाउ द फर्स्ट फ्रैक्शन इज 1/8। पहिला फ्रैक्शन 1/8 आहे। So for adding or subtracting, for addition or subtraction of these types of sums, आपल्याला काय करायचं आहे, we have to first equalize the denominator. Denominator काय करायचं आपल्याला, इक्वल करायचा आहे. ओके, सो 3/4 आहे, तर 4 ला 8 कसं करणार आपण, वी आर गोइंग टू मल्टीप्लाय द फ्रॅक्शन होल 4 2 8. येस, सो वी आर गोइंग टू मल्टीप्लाय द सेकंड फ्रॅक्शन. बोल सुयश. म्यूट युअर साउंड गाईज, आवाज बंद ठेवायचा आहे तुमचा. म्यूट युअर साउंड. आवाज येत नाही माझा सर. तुझा आवाज येत नाही का? 2 मिनिटं थांबा. हा 1 मिनिट थांब, मी तो आवाज करून देतो. थांब 1 सेकंड ना, बघा तुला मी आवाज बघतो. 2 मिनिटं माझ्याकडे आवाज चालूच असणार आहे. 1 सेकंड ना. हॅलो, हा येतो बघा आता आवाज. ठीक आहे, चला. यस सर. यस, व्हेरी गुड. आवाज येतो ना? चलो. Now, what will the answer here, guys? 1/8 plus 3 2 kitna hota hai? 6. 1/8 plus 3 2 6/8. So, here denominator equal zale. So, your answer is 1 plus 6. Abhi numerator ta addition karayche. 1 plus 6 upon 8. 1 plus 6 upon 8. That means 7/8 is your answer. 7/8 is your answer of the question number 1. Getting, guys? Problem set 22. Getting any doubt you have in this question, guys? Yes, so let's see the next question, guys. Question number 2. We are going to solve the question number 2 in the same way we have all solved the question number 1. So what is your question, guys? 2/21, 2/21, 2/21, and here what is that? 3/7. 3/7. Yes, so here 3/7, let's see. So 21 comes in the table of 7. Satya table madhe 21 etat. So what are you going to multiply? Kisse multiply karenge? 3 se. Kisse multiply karnar apan? We are going to multiply by 3. So 7 3s are 21 hota hai. So here, so 2 1s are 2. Sorry, 2 3s are runner. First fraction will be the same. Thus, chavai cha apne first fraction. Here, 3 3s are 9. 3 3s are kitna hota hai? 9 upon 21. Very good. 3 3s are 9 upon 21. So here we are going to add 2 plus 9. 2 plus 9 upon 21. 2 plus 9 upon 21. So your answer is 11 upon 21. 11 upon 21. Appa Himanshu. Getting, guys? Chalo. Chalega, chalega. No problem, guys. Let's see the question number 3. Let's see, guys. Question number 3 here. So in this question, 2/5 plus 1/3. 2/5 plus 1/3. Now in this case, 3 is the 5 karta hai, 5 is 3 karta hai. So we are going to multiply. Maine aapko bataya tha kaise multiply karna hai isko. When we are comparing the denominator, comparing the fractions, right? So I'll tell you how to compare, guys. Kaise compare karte bagai the. So you are going to compare. You are going to multiply. You are going to multiply the first fraction by this denominator of second fraction, that is 3. Say, yahan pe multiply karenge. Sorry, change kar do color. Karne ke bhi 3 se. Yes, very good. So here also 3, here also 3. Aur yahan pe aayega 5. Aur to idhar kaise hai na, 5 hai na, 5 ani 5. 5, niche bhi 5. Very good. So 3 2 ka kitna hota hai? 6 hota hai. 5 3 ka kitna hota hai aapka? 15 hota hai. 3 2 ka 6, 5 3 ka 15 plus 5 1 ka 5
एंड फाइव थ्री 15. लाइट आ गया, देखो लाइट आ गया तुम्हारा, देखो आइए राइट, लाइट आलेगा, आ गया ना लाइट, लाइट आलेगा, आले लाइट आले, लाइट पावर आ गया देखो. सो योर आंसर इज यू आर गोइंग टू ऐड द डिनोमिनेटर, सॉरी न्यूमरेटर, बिकॉज डिनोमिनेटर तुमचे सेम झाले आता. ओके, यू हैव इक्वलाइज द डिनोमिनेटर, देयरफॉर यू कैन ऐड अ न्यूमरेटर. 6 + 5 = 11, 6 + 5 = 11 अपॉन 15. वेरी गुड, 11/15 इज युअर आंसर, 11/15 इज युअर आंसर गाइज. So let's see the question number 4 guys. Similarly, we are going to solve like the question number 3 we have solved. This one. Question number 4. Dekho, main start kar raha hai yahan pe. Yahan se start kar rahi hu, start karta hua gayi thi. So 2/7 is your first fraction guys. And plus 1/2 is your another fraction. So what are you going to do? Equalize the denominator. Tumhala equalize karai chahiye. Main batau. Bol bata, kaise karega? Yes. बोलना. 2 × 2 = 2, 7 × 2. वेरी गुड. सो यहाँ पे आएगा 2 × 2 = 7 × 2. 2 कैसे आया? Because we have taken this denominator of the second fraction. यहाँ पे क्या आएगा बता? 7. Very good. 1/7 = 2/7. Very good. 1 × 7 / 2 × 7. So your question is 2 × 2 = 4 / 14. 14. Plus 7. 7. Upon 14, right? 7/14. So denominators are equal. You have to add the numerator. Then it will 14. Aega. हाँ, चलो. So 7 + 4 कितना होता है? बताओ मुझे. 7 + 4 की जले 11. So you 11/14. Yes, 11/14 is your answer. 11/14 is your answer, guys. Getting? So let's solve the next question guys, question number 5. Yes, you are going to solve. Dekho, question 1 and question 2 are similar and question 3 4 5 are similar to a similar method se solve karna hai. Chala kaiya question baga tumcha ithe 3/9 you are going to add. Plus we are going to add plus here. क्या आएगा आपका 3/5. So the first fraction should be multiplied by first fraction ला multiply कैसे करना तुम्हें? First fraction should be multiplied by 5. Very good. And the second fraction should be multiplied by 9. Second fraction should be multiplied by 9. Very good. So your answer is what? Yes, so your answer is what? 3/5 = 15. Yes, 3/5 = 15/45. 3/5 = 15/45. Plus 3 × 9 = 27. 3 × 9 = 27/45. Now your denominator 45. Is equal. You are going to add the numerators. Remember, aunshanchi beris karayche hai, chhed saman jal dumche. So what are you going to take here, guys? 15 + 27. 15 + 27 divided by 45 कितना आएगा? 45. Okay, so your answer is what? चलो addition करो इसका, क्या आएगा देखो? Your answer is 42/45. कितना आएगा? 42/45. बराबर है ना? 5. हाँ, 42/45. Now अगर इसको और आपको divide करना है तो आप कर सकते हो. इसको अगर 3 से divide करना है, so कितना आएगा? 3 × 1 = 3. 3 × 4 = 12. और यहाँ पे आपका आएगा 3 × 1 = 3, 3 × 5 = 15. ये भी आप आंसर लिख सकते हो अगर इसको सिंप्लीफाई करना है, नहीं तो ये लिखेगा तो भी चलेगा, ऐसा कहीं नहीं है. गेटिंग गाइस? चलो. ओके गाइस, सो लेट्स सी एंड सॉल्व दी सब्ट्रैक्शन प्रॉब्लम्स. वी आर गोइंग टू सिमिलरली, जैसे हमने एडिशन किया, जैसे एडिशन किया था, तो सब्ट्रैक्शन कराया है. प्रॉब्लम सेट 22 वी आर सॉल्विंग, बट द थिंग इज दैट इधर तो सब्ट्रैक्ट कराया है, बाकी का ही नहीं. ओके, क्वेश्चन नंबर 1 वी आर सॉल्विंग हियर. सो व्हाट इज हियर बघा, 3/10, नीट लक्ष द्यायचं. 3/10 मायनस, सॉरी एक मिनिट, 3/10 मायनस क्या आहे आपका? मायनस 1/20. मायनस 1/20 किती आहे तुमचं? 20 आहे. 3/10 मायनस 1/20. तर डिनोमिनेटर इक्वल आहे का? नाही. या पे 10 आहे, या पे 20 आहे, 10 इथे 20 आहे डिनोमिनेटर तुमचा छेद. सो व्हाट आर वी गोइंग टू डू? वी आर गोइंग टू मल्टीप्लाय द फर्स्ट फ्रॅक्शनला, फक्त मल्टीप्लाय करायचं 2 ने.
बिकॉज 10 to the कितनी होता है 20 होता है, 10 to the कितना आता है 20 आता है. सो हाँ सो योर आंसर इज व्हाट 3 to the 6 माइनस 10, 3 to the 6 माइनस सॉरी 20, एक मिनट गाइस, 3 to the 6 अपॉन 20, 3 to the 6 अपॉन 20, एक सेकेंड, हाँ 3 to the 6 अपॉन 20 हियर माइनस 1 अपॉन 20. सेकंड फ्रैक्शन ला काहीच केलं नाही आपण ना, सेकंड फ्रैक्शन वी डिडंट डू एनीथिंग. सो व्हाट विल कम हियर, डिनोमिनेटर इक्वल झाला आहे 6 - 1, 6 - 1 अपॉन 20, समजलं का हर्षद? 6 - 1 अपॉन 20 ना. यस सर. 6 - 1 इज व्हाट? 5 अपॉन 0. यस, 6 - 1 इज इक्वल टू 5. 6 - 1 इज इक्वल टू 5, सॉरी, हां 6 - 1 इज इक्वल टू 5 अपॉन 20. 5 अपॉन कितना आएगा? 20. वेरी गुड. तो 5 अपॉन 20 लिखा तो सर मला कळलं, 5 अपॉन 20 लिखा तो भी चलेगा, लिखा तो चालेल. और यू कैन सिंपली डिवाइड बाय 5, 5 वन जा 5, 5 फोर जा 20. सो बोथ द आंसर्स आर करेक्ट ऑफ क्वेश्चन नंबर 1, 2 मतलब 1. सो लेट्स सॉल्व द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2 गाइस. इन द सेम मेथड वी आर गोइंग टू सॉल्व क्वेश्चन नंबर 2 हियर. सो 1 अपॉन सॉरी 3 अपॉन 4 माइनस 1 अपॉन 2, 3 अपॉन 4 minus 1 upon 2, 3 upon 4 minus 1 upon 2. So you are going to multiply, sorry, first fraction multiply nahi karayche, second fraction multiply karayche, I'm really sorry. Haan. So 3 upon 4 vaise rahega aapka, first fraction will remain as it is. 1 upon 2 you are going to multiply the second fraction by 2. Kisse multiply karoge? 2 se, samjha? 2 2 is a 4 hote. Here, so what will come here? 2 to the 4, right? So your answer will be 3. Answer mujhe aaj step mein gaya na, 3 upon 4. Yes, 3 upon 4 minus 2 ones are 2, 2 upon 4. Getting guys, denominator equals hale, so you can subtract the numerator. 3 minus 2, 3 minus 2 upon 4. One upon 4. Kiti aale? 1 upon 4. Getting? Samja? This is your answer of question number 2, guys. So let's solve the question number 3, guys. Here, similar question hai baga tumcha ithe. The first fraction, yes, 2 minute thamba. Yes, so first fraction is 6 upon 14. You are going to multiply the second fraction. You are going to multiply the second fraction by 2. ने मल्टीप्लाई करा, व्हाट यू विल गेट हियर गाइस, क्या आएगा आपका यहाँ पे देखो. सो यू विल गेट 2 2 जा 4 एंड 2 7 जा 14. सो क्या आएगा इथे बघा तुमचा, 6 अपॉन 14 माइनस 4 अपॉन 14, राइट. सो सबट्रैक्शन करा, आता इथे सबट्रैक्शन करो, 6 माइनस 4, 6 माइनस 4 अपॉन 14, वेरी गुड, 6 माइनस 4 अपॉन 14 दैट इज 2 अपॉन 14. 2 अपॉन 14 लिखा तो भी चलेगा, जब 2 ने 14 को डिवाइड करेगा किया, और 1 अपॉन 7 लिखा तो भी चलेगा, दिस विल आल्सो डू. गेटिंग गाइस, चलो अजून दोन गणिते झाली आपली. ओके सो पुढचं गणित सोडवूया बघा, लेट्स सॉल्व इन अदर वन. 4 अपॉन 6 माइनस सो दिस वन, 4 अपॉन 6 माइनस 4 अपॉन 6 माइनस 3 अपॉन 5. सो मल्टीप्लाई कैसे करोगे हिमांशु, पता है ना आपको, हिमांशु हर्ष, चलो टेल मी कैसे मल्टीप्लाई करोगे यार. सो हियर इट विल बी 5, इट इज समथिंग ऑफ 5, क्या मतलब आकाश, हियर इट विल बी 6 एंड हियर इट विल बी 6. सो व्हाट विल कम हियर, 4 5 इज 20 अप ऑन 6 5 इज 30, सिमिलरली 6 3 इज 18 अप ऑन 5 6 जा 30, 5 6 जा 30. सो सबट्रैक्शन करो यहाँ पे, 20 माइनस 18 अपॉन 30, 20 माइनस 18 अपॉन 30. सो ये आंसर इज 2 अपॉन 830, 2 अपॉन 30 आपका आंसर है. अगर इसको सिंप्लीफाई और भी करना चाहोगे, जब तुला अनमोल आणखी सिंप्लीफाई करायचं आहे, सो 2 1 जा 2 एंड 2 15 2 जा 30, तो ये भी आपका आंसर आप लिख सकते हो. Getting guys, चलो मारू नका. ओके अगर रियली कुछ प्रॉब्लम है तो यू कैन हैव सम ब्रेक, कि चलो सर मोबाइल चार्जिंग नहीं है
या फिर यानी कुछ प्रॉब्लम, लेकिन अगर है तो प्लीज डू नॉट खुद से कुछ डांडी मत मारो गलती से. सो 2/7 सर लास्ट. मैं खोते नहीं बोल। हाँ हाँ यस. -1/4 हियर इनटू क्या करोगे बताओ मुझे. हर्षद सांग वाला क्या करना है मल्टीप्लाई. हिमांशु सार्थक श्रावणी को नहीं बन सांगा. फास्ट लवकर शॉर्ट से गिनते फास्ट. सर 4 4 7 था अरे वाह. अने 7 4 था हाँ इधर 4 में मल्टीप्लाई होना और इधर मल्टीप्लाई होना 7 नेगेटिव. एक असर का सेवन क्या करा था. आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू गाइस. सो 2 4 8 अपॉन 14 सॉरी अपॉन 28 14 नेट. हाँ 28 माइनस 7/28 राइट. सो योर डिनोमेटर्स आर इक्वल. यू कैन सब्ट्रैक्ट द न्यूमरेटर. सो हियर योर आंसर इज 1/28 इज योर आंसर 1/28 getting guys. So your answer is 1/28. समझ लो सर्वना.